ये देखो, ये भी जो आवाज़ आई है टाटा पंच से, ये हर 3 से 4 मिनट के बाद आती है। आज मैं टाटा ट्रियो ओखला सर्विस स्टेशन आया था। आज डेट है 2 जुलाई 2022। तो उन्होंने, मिस्टर मनीष हैं जो मेरे एडवाइज़र थे, तो उन्होंने कहा कि वीडियो बना के एक बार शेयर कीजिएगा और इस प्रॉब्लम को वो लोग इंटरनली डिस्कस करेंगे एंड देन दे विल कॉल मी फॉर द रेजोल्यूशन। तो ये प्रॉब्लम है टाटा पंच में, जो कभी कभी जो कट की जो आवाज़ आती है वो स्पीकर से आती है। हमने दूसरी पंच में भी देखा था, उसमें से नहीं आ रही थी। तो मेरी पंच से आई एम नॉट श्योर व्हाई दिस इज़ कमिंग। सो टुडे आई केम फॉर द फर्स्ट सर्विस एंड आई थॉट कि आई शुड गेट दिस चेक्ड। तो मिस्टर मनीष ने एडवाइस किया है कि वो एक बार इसको डिस्कस करके एंड देन इसका जो भी सॉल्यूशन होगा दे विल प्रोवाइड मी। तो अभी मैं इनसे ये वीडियो शेयर करने जा रहा हूँ। मिस्टर मनीष फ्रॉम टाटा ट्रियो ओखला सर्विस स्टेशन, टुडे 2 जुलाई 2022। Thank you.